Welcome to Abipedia QChat discussion. Today we will discuss budget 2017-18. We have divided budget into two portions. First portion is the general introduction and the second portion is the thematic discussion on the various aspects which were introduced in the budget. So, sir, within the general introduction, in the speech of the finance minister, I have seen three basic concerns which he has shown for the emerging economies. Okay. First basic concerns which he puts up is that the US Federal Reserve has been adamant on doing the rate hikes, you know, mm-hmm. with respect to the interest. Yes. So that would make the dollar costlier and the rupee a bit devalued even more. Yes. Already we are trading near 68 rupees per dollar. Mm. So this is one concern. Yes. Second concern is the uncertainty within the commodities market internationally, especially the crude oil. Mm. Third concern which she has given is that now most of the world is receding from the globalization trend. Mm. That means that some protectionist tendencies are re-emerging in the world economy. Yes. Like we used to do import substitution back in 1970s, mm-hmm. similar kinds of trends are now being observed. This is also in the context of the recent election in USA. Yeah, Trump is coming into power. Doing anti-globalization. Something like that. He is trying to protect American interest first and then maybe the world interest. So make America great again, that was his election campaign. So I think that's how he's trending. But India has shown a lot of macroeconomic stability as pointed out by finance minister. Yes, just like the CPI inflation is declined. Huh. India's current account deficit is also declined. True. And India's fiscal deficit jo target hai usko bhi wo apne achieve karne ke upar. Basically India is basically focusing on the fiscal prudence. Yes, I think. And because India is focused on fiscal prudence, the FDI towards India is increasing. Mm-hmm. If you see the trend pointed out by finance minister is that 36% increase is there in the FDI coming into India, mm-hmm. whereas if you see in the world terms, 5% decrease is there in FDIs towards the overall world economies. I think this is the basic reason why India performed well in various indexes like doing business reports, competitive index. Yes. So even the finance minister pointed out three major indices in this budget. Okay. So one, he pointed out the doing business report that is given by World Bank, mm-hmm. and the World Investment report is there. Mm-hmm. And apart from that, Global Competitiveness report is there, which is released by World Economic Forum. So herein we should take out the questions like prelims mein pehle bhi pucha gaya in reports ke upar aur inko kaun banata hai. Dusra jo UN conference on trade and development hai, UNCTAD, wo bahut baar Hindu mein news mein reh chuka hai. Isse pehle unhone jaise India ko watch list mein dalte hain ki hum jaise compulsory licensing ke clauses hain, to wo bhi UNCTAD uske bare mein ek list nikalta hai, hai na. To ek US mein bhi trade office hai, wo inke sath merge karke kaam karta hai. तो एक तरह से आपको देखना होगा कि इंडिया अभी कहाँ पे स्टैंड करता है वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में, ओवरऑल परफॉर्मेंस इंडस्ट्रीज में. और यहाँ पे एक और बात ऐड करना चाहूंगा कि बेसिकली इंडिया फोकसेस ऑन इंडिया जीडीपीज मेजर कंट्रीब्यूशन केम फ्रॉम सर्विस सेक्टर. यस, बट दिस ईयर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इंडिया हैज बिकम द सिक्स्थ पोजीशन. कुछ रिफॉर्म्स की भी बात बजट में की गई है. तो रिफॉर्म्स में अगर देखा जाए तो जैसे जीएसटी एक मेजर रिफॉर्म है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल, फर्स्ट अप्रैल 2017 से शायद ये कह रहे हैं कि इम्प्लीमेंट कर देंगे. तो दैट विल ब्रिंग लॉट ऑफ ट्रांसफर as well as it will, you know what you say, integrate the indirect taxes at central as well as state level. Yes. So tries to create a single market for India, as we all know. And major uske baad jo reform kiya, that is demonetization is not much of a reform, but it's more of an active approach for the government. It is committed to the agenda of reducing black money, making the economy less cash based, you know. So all these things will eventually bring some cleaner GDP in India. So, उसके बाद जो ongoing reforms हैं उनकी तरफ अगर देखा जाए तो last year इन्होंने RBI Act में थोड़ा बदलाव किया, monetary policy committee बनाया और उसको inflation targeting उसके लिए एक major goal declare किया. और एक उन्होंने plan non-plan expenditure को बिल्कुल. और so, I think एक इसके साथ साथ इन्होंने railway budget is merged into general yes, budget. Yes. So sir, can you tell me what are the reasons behind it? Why general budget? बजट से बजट
आना शुरू हो गया, तो उसमें हमारा जो 2 महीने का गैप हमेशा रहता था, तो वोट ऑन अकाउंट लेना पड़ता था सरकार को अपने खर्चे चलाने के लिए, वो बंद कर देंगे। दूसरा जो मेजर चीज लिखे हैं कि रेलवे बजट को जनरल बजट से मर्ज किया है, तो इसमें 2 मेजर फायदे नजर होते हैं डायरेक्टली। पहला फायदा तो ये है कि एक पॉपुलस हमेशा रहना पड़ता था रेलवे बजट को, नई नई स्कीम्स लॉन्च कर दिया, कॉस्ट टू बेनिफिट एनालिसिस नहीं देखते थे, तो टिकट हमेशा सस्ती करने के चक्कर में रहते थे चाहे आपके कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन बढ़ रहे हैं। तो एक तो ये फायदा है कि वो थोड़ा इकोनॉमिकली रेलवेज भी बेटर परफॉर्म कर पाएगा। दूसरा मेजर हमारा जो ओवरऑल मोबिलिटी है इंडिया में ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन को, तो ओवरऑल मोबिलिटी अब देखी जाएगी। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ रेलवेज को ही सबसे ज्यादा महत्ता दे रहे हो। एक बहुत बड़ा चेंज है जो हम बैक इन 90 ईयर्स से ज्यादा टाइम हो गया हम इसी प्रैक्टिस से चलते आ रहे हैं, तो अभी इसको चेंज किया तो इट्स अ बिग डील। तीसरा जो मेजर चेंज किया दैट इज डूइंग अवे विद प्लान एंड नॉन प्लान। सो सिंस वी आर डन विद प्लानिंग कमीशन, इट्स नो लॉन्गर देयर, एंड 2017 मार्क्स द एंड ऑफ 12th 5-year प्लान आल्सो। सो नाउ वी वर नॉट सपोज टू इवन कंटिन्यू विद प्लान एंड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर। वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम्स विद दिस वाज दैट यू कुडंट हैव अ कॉम्प्रिहेंसिव बजटिंग फॉर एनीथिंग। लाइक वी यूज्ड टू हैव स्कूल्स विदाउट टीचर्स, हॉस्पिटल्स विदाउट द स्टाफ बेसिकली, or the maintenance cost or the salary, because all those maintenance and salary expenditure, they were clubbed under the non-plan expenditure. Yes. And the plan expenditure didn't do for that. So it's good that we have gone one step ahead, and now there will be only capital expenditure and revenue expenditure. I think this year there is no big reforms announced in this year's budget. Basically this year's budget focuses on the basic parameters, just like housing for the poor, relief to the farmers, credit to the MSMEs, encouragement for the digital transactions. I think which were announced 2 or 3 years ago. So government just tried to focus kar rahi hai, jo ki unhone already launch kar chuke hai program. Okay. So हम ये कह सकते हैं कि बजट एक तरह से प्रोग्रेसिव मेजर है, उसी डायरेक्शन को आगे बढ़ा रहा है। ऐसा नहीं है कि कोई बिग बैंग रिफॉर्म में आज पता चल रहा है इसके लिए, है ना? क्योंकि ये प्लान नॉन प्लान एक्सपेंडिचर जब बंद करना था तो सी रंगराजन कमेटी 2011 से बोल चुके कि हम करेंगे, और ये ऑलरेडी इन ऑफिंग था। इट्स जस्ट दैट अब उसको मेजर वे में एक इम्प्लीमेंटेशन का रूप दिया जा रहा है, है ना? ओके, वन मोर थिंग, इसमें मेंस के कुछ क्वेश्चंस भी बजट स्पीच में निकल के आते हैं, जैसे की कंसर्न्स फॉर इकोनॉमी, तो फाइनेंस मिनिस्टर ने उसको हाईलाइट किया है। For example, housing for the poor, then relief for the farmers, credit support to MSMEs, then encouragement for digital transactions. तो इस तरह से 7-8 इन्होंने themes दिए। फिर एक agenda भी as it is दिए, that is transform, energize and clean India, tech India. Under this transform, energize and clean India, they have put up a sub-theme approach where then 10 themes are built. So this is the first time that budget has come with such a thematic approach, you know. So you have to study it also accordingly. And I think ये prelim के लिए बहुत important है, 10 themes of the budget. बिल्कुल, तो उसमें से आपको जैसे कौन-कौन से themes included हैं इस budget में, तो 1, 2, 3, 4, all of the above, इस तरह से कोई ना कोई question आ सकता है. Then, of course, farmers और अलग-अलग sectors के लिए अब budget दिया गया है, तो बात करना बनता है thematic basis पे. तो हमारा इस बार ये भी एक कंसर्न रहेगा कि जैसे फार्मर्स हैं, यूथ है, तो अलग अलग थीम्स के ऊपर इनके देखा जाए कि इसमें से क्वेश्चंस क्या निकलते हैं। क्योंकि जनरल डिस्कशन तो हाइलाइट्स ऑफ बजट आपको गवर्नमेंट की वेबसाइट पे ही मिल जाएगा, और बहुत सारे अलग अलग एस्पेक्ट से वो सोर्सेस से मिल जाएगा, बट यू हैव टू बेसिकली डिस्कस कि इस बार उनके लिए क्वेश्चंस क्या निकलते हैं, है ना? तो जो थीम्स बिल्ड किए हैं उनको इकोनॉमिक सर्वे से भी थोड़ा कनेक्ट करना है, और बेसिक जो आपने टेक्स्ट ऑलरेडी पढ़ रखा है उससे भी कनेक्ट करना है। तो अगर देखा जाए तो फार्मिंग सेक्टर में जब भी हम पढ़ते हैं तो एग्रीकल्चर को 4-5 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। पहला हिस्सा तो हम हमेशा रखते हैं जैसे पुराना बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, लेट्स से लैंड रिफॉर्म्स, है ना, या ग्रीन रेवोल्यूशन। तो उसके बाद उसका थोड़ा अप्लाइड एस्पेक्ट दैट इज फाइनेंशियल, अगर देखा जाए तो एग्रीकल्चर फाइनेंस, फिर गवर्नमेंट की स्कीम्स क्या क्या है एग्रीकल्चर के लिए। तो एग्रीकल्चर फाइनेंस के हिसाब से अगर देखा जाए तो फाइनेंस में क्रेडिट, इंश्योरेंस, हाँ, तो ये 2 मेजर एस्पेक्ट्स रहते हैं। तो इस बार, और अगर एक और चीज देखी जाए तो ग्रोथ उसमें आता है। तो इन तीनों एस्पेक्ट्स को उन्होंने हाईलाइट किया। एग्रीकल्चर ग्रोथ इस बार 4.1% हो गया, जो कि आई थिंक 3.8% था लास्ट 11th और 12th 5-year प्लान। बिल्कुल, बहुत ज्यादा है। तो 11th 5-year प्लान में एक राष्ट्रीय कृषि विकास योजना आया था, तो उसका टारगेट होता था कि 4% एग्रीकल्चर ग्रोथ अटेन करना, जो शायद कभी हुई नहीं, जो कभी नहीं हुई। तो अभी इस बार ये पहली बार हुआ है। उसके बाद जो क्रेडिट वाला एस्पेक्ट है तो उसको इन्होंने हाईलाइट किया फ्रॉम द एस्पेक्ट ऑफ पैक्स, दैट इज प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज,
तो हम इसको हमेशा से पढ़ते रहते हैं, रीजनल रूरल बैंकिंग, कोऑपरेटिव बैंकिंग, तो उसके हिसाब से ये भी इस बार इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाएगा। और इंश्योरेंस के लिए उन्होंने फसल बीमा योजना जो कि 2016 प्रीलिम्स में जिसके ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन आया था, बिल्कुल आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उसमें जैसे हमने पहले भी इकोनॉमिक सर्वे वाली वीडियो में हाईलाइट किया था कि इसमें से पढ़ना क्या होता है, तो हर गवर्नमेंट स्कीम में आपको पहले तो कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर ऑपरेट करता है ये, फिर उसका टारगेट ऑडियंस कौन सा है, ठीक है, तीसरा वो क्या करेगा एग्जैक्टली, उसका एम क्या है, और फिर कौन से इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म के थ्रू वो ऑपरेट करेगा, ठीक है, जैसे एनआरएचएम के लिए आशा एक इंस्टीट्यूट है, तो इस तरह से यू हैव टू अप्लाई ऑल दी गवर्नमेंट स्कीम्स एंड स्टडी देम अकॉर्डिंगली, उनमें से क्वेश्चन निकालने। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट स्कीम्स हाईलाइटेड हैं फार्मिंग के लिए, तो उनको आपने एज इट इज प्रिपेयर करना है अपने एग्जाम के लिए। वन इज प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, सो इट वॉज लॉन्च्ड लास्ट ईयर ओनली, इससे पहले हमारी एक नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम होती थी, तो उसी का थोड़ा रीमॉडल्ड एस्पेक्ट है। अभी बजट में उसकी 30% से 40% उसकी कवरेज बढ़ा दिया, पहले 30% प्रोड्यूस के ऊपर था, और इसके कुछ निटिग्रिटीज हैं कि ये किन किन लॉसेस को कवर करता है, क्या ये सिर्फ प्री हार्वेस्ट यील्ड लॉसेस को कवर करता है या पोस्ट हार्वेस्ट भी करता है, तो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस देखता है, और जैसे खरीफ के लिए डिफरेंट इसका प्रीमियम है, रबी के लिए प्रीमियम के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है या डिफरेंट है, तो लास्ट ईयर यही क्वेश्चन उन्होंने डायरेक्टली पूछा। तो और इसमें ये है कि क्या पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर इंश्योरेंस कंपनीज मिलके करेंगी, है ना, तो ये भी इसका पार्ट है, क्योंकि इनमें प्राइवेट सेक्टर इंश्योरेंस कंपनीज भी काम करेंगी अलॉन्ग विद एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी ऑफ इंडिया, शायद एक स्टेट के लिए एक इंश्योरेंस कंपनी, हाँ एक स्टेट के लिए एक ही इंश्योरेंस कंपनी रिस्पॉन्सिबल होगा, और ये मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर के अंदर चलेगी, ये मेजर एस्पेक्ट्स हैं। तो ये कुछ क्वेश्चंस बनते हैं। दूसरा जो नाम आया है स्कीम का, दैट इज सॉइल हेल्थ कार्ड, सो सॉइल हेल्थ कार्ड भी इसी मिनिस्ट्री के अंदर, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर। इसमें जो अनाउंसमेंट किया गया है वो ये कि कृषि विज्ञान केंद्र के अंदर मिनी लैब्स बनाएंगे। बेसिकली अगर आप एमएस स्वामीनाथन की रिपोर्ट्स पढ़ो तो उसमें लैब टू लैंड इनिशिएटिव की बात की गई है, कि हम बहुत सारी चीजें लेबोरेटरी लेवल पे तो कर रहे हैं, रिसर्च बहुत चल रहा है एग्रीकल्चर में, बट उसको ग्राउंड लेवल पे अभी इम्प्लीमेंट करने में बहुत सारी परेशानियां आती हैं, एक फार्मर कनेक्ट भी मिसिंग है। तो लास्ट ईयर जैसे इन्होंने किसान डीडी किसान लॉन्च किया था, तो इस साल उसको थोड़ा एक स्टेप और आगे बढ़ा रहे हैं कि एक्चुअली उनके साथ वो इंटीग्रेट करेंगे लैब इंफ्रास्ट्रक्चर को। तो इसके लिए उन्होंने एक सैम्स भी क्रिएट करे हैं, और जो हमारे इंडिया में 648 के आसपास कृषि विज्ञान केंद्र हैं उनके साथ मिनी लैब्स को 100% इंटीग्रेट करेंगे, और बहुत सारे और थाउजेंड्स ऑफ देम विल बी सेटअप टू इंटीग्रेट बेसिकली द साइंटिफिक एंडेवर्स इन और फार्मिंग कम्युनिटी। एंड फॉर द इरिगेशन दे हैव लॉन्च्ड द प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, यस वो पहले से चल रहा है, इसी के अंदर अभी एक लॉन्ग टर्म इरिगेशन फंड बना रहा है, तो वो नबार्ड के अंदर ऑपरेट करता रहेगा, और इसी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में आपको देखना होगा थोड़ा इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी है कि इसमें तीन अलग अलग स्कीम्स को इंटीग्रेट करके इसको बनाया गया था, तो ये एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन बन सकता है, जैसे AIBP हो गया या IWMP, OFMW, हाँ, तो इनके मैं थोड़े नाम क्लियर कर देता हूँ फॉर आवर ऑडियंस, दैट इज एक्सेलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट प्रोग्राम, देन इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम, ऑन फार्म वाटर मैनेजमेंट। तो एक आपको याद होगा कि हमने इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट प्रोग्राम की बात की थी जब रेनबो रेवोल्यूशन या यू नो सेकेंड ग्रीन रेवोल्यूशन की बात होती है, तो उसमें इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, वाटर मैनेजमेंट, ये सब आता है। तो अभी हम माइक्रो एज वेल एज मैक्रो इरिगेशन दोनों को कवर कर रहे हैं, तो इसको वहां से आपको रिलेट करना है अपने नोट्स के साथ। थर्ड जो मेजर स्कीम का नाम लिया गया, दैट इज नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट और ईनैप। तो बेसिकली इट इज टाइम टू रिप्लेस द APMC मॉडल ऑफ योर पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट इन एग्रीकल्चर। तो उसमें क्या होता था कि पहले बड़ी सारी प्रॉब्लम्स फार्मर्स को फेस करनी पड़ती थी, वो अपनी जो नज़दीक की मंडियां हैं वहीं पे जाके अपना सामान बेच सकते थे जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, तो एक डिपेंडेंसी रहता था आढ़तियों के ऊपर फॉर प्राइस डिस्कवरी ऑल्सो। तो अभी थोड़ा ट्रांसपेरेंसी बिल्ड होगा थ्रू ईनैप, और इसकी एक्सटेंशन किया गया, तो बेसिकली आपको फार्मर लेवल पे एक ट्रांसपेरेंसी बिल्ड होगा कि एक्चुअल प्राइसेस क्या हैं कमोडिटीज के जो उनको सेल करनी है, और थोड़ा अगर इसमें और इम्प्रूवमेंट करना चाहें तो जो स्मॉल फार्मर वेलफेयर एसोसिएशंस हैं उनको भी एक्टिवली मुझे लगता है इनके साथ एंगेज करना चाहिए, ताकि ईनैम का इंफ्रास्ट्रक्चर एक्चुअल में काम कर सके, क्योंकि आप प्राइस डिस्कवरी तो कर लोगे लेकिन जहां पे बेटर प्राइस मिल रहा है वहां पे अभी भी बेच पाना मुश्किल है, क्योंकि लॉजिस्टिक्स इतने अच्छे नहीं है। इंडिया में सिर्फ रेलवेज के ऊपर ही फार्मर डिपेंड करेगा, और आगे वो लॉजिस्टिक्स के लिए पे करना चाहेगा या नहीं ये मेजर इश्यू आ रहा है ना। तो हमारे यहाँ पंजाब में जैसे MP से गेहूं आता है,
क्योंकि उसकी ब्रांडिंग बहुत अच्छी है. तो मुझे लगता है कि ब्रांडिंग भी एग्रीकल्चर में प्रमोट करनी पड़ेगी इनको मैक्रो मैनेजमेंट के हिसाब से. तो फिर ही ई नैम मेरे ख्याल से बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म बन सकता है ना. ओके, देन कुछ और बेसिक चीजें हैं जो फार्मर्स के लिए आया, जैसे कि एक मॉडल लॉ ऑन कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग. ये गवर्नमेंट ने कहा है कि वो निकालेंगे एंड हर एक स्टेट को इसको अडॉप्ट करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा. और एक और चीज है कि डेयरी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बोर्ड बनाने की बात कर रहे हैं, फंड बनाने की बात कर रहे हैं, जो कि नबार्ड के अंदर ऑपरेट करेगा फॉर ओवर 3 years. एंड द सम एलोकेटेड इज अराउंड 8,000 crore. वन मोर थिंग, जो स्कीम्स हैं अलग अलग उनके लिए जो फंड्स एलोकेट करते हैं उनकी कोई जरूरत नहीं है यूपीएससी में पढ़ने के लिए. राधा किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज में भी उसको नहीं पूछते कि किसको कितना फंड एलोकेट किया. कभी कोई बहुत ही मेजर जैसे मनरेगा को 48,000 crore rupees एलोकेशन है और बहुत न्यूज में आ रहा है तो उसको एक पासिंग रेफरेंस देना काफी होगा. सो आज हमने ज्यादातर बात फार्मिंग कम्युनिटी के लिए किया कि एग्रीकल्चर में क्या था. नेक्स्ट टॉपिक जो हम इसमें लेंगे दैट विल बी द रूरल पॉपुलेशन. सो लाइक दैट थीम वाइज हम बिल्ड करने की कोशिश करेंगे फ्रॉम योर बेसिक नोट्स पर्सपेक्टिव एज वेल एज व्हाटएवर इज गिवन इन द बजट. आई थिंक दैट शुड कंक्लूड इट. यस यस, थैंक यू सर. थैंक यू.